रात में सोते वक्त खर्राटे आते हैं, जिसको खर्राटे आते हैं उसको तो पता नहीं चलता, लेकिन बगल वाले की नींद तो खराब हो जाती है। तो खर्राटों की समस्या से परेशान है तो उज्जयी प्राणायाम करिए। कैसे करना देखिए, किसी भी आसन में, कुर्सी पे बैठ जाइए, यहाँ पे पद्मासन लगा लीजिए, सुखासन लगा लीजिए, किसी भी आसन बैठ जाइए और श्वास लीजिए गले से आवाज करते हुए। देखिए इस तरह से, फिर श्वास नाक से छोड़ दीजिए। अब इसमें ऐसा चेहरे पे तनाव नहीं लाना है, नॉर्मल सहज भाव से करिए। अगर ऐसे करने में थोड़ी तकलीफ है तो कबूतर की तरह गुटुर गूं करिए। कैसे, 11 बार से शुरू करके 21 बार 51 बार तक इसको करिए। इसके बाद गले को इस तरह से हिला लीजिए, आराम से खर्राटों की समस्या से मुक्ति मिलेगी। थायराइड के लिए भी बहुत उत्तम प्राणायाम है ये।